फ्रेंड्स वेलकम बैक टू अनदर वीडियो ऑन दिस चैनल। आज के इस वीडियो में हम करेंगे अनबॉक्सिंग एक वायरलेस ईयरबड्स की, जो कि है मोज़िली की ओर से और ये काफ़ी ब्रांड न्यू है, अभी अभी लॉन्च हुई है। इसकी मॉडल नेमिंग जो है वो है A3 और इसे कभी कभी हम TWS भी कहते हैं, ट्रू वायरलेस स्टीरियो, और ये कम्प्लीटली वायरलेस टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। तो इस वीडियो में हम करने वाले हैं इस वायरलेस ईयरबड्स की अनबॉक्सिंग। इसे जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो के एंड तक ताकि आप इसके कुछ प्रोज और कॉन्स देख पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलता है हमें। तो जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले इसमें हमें मिली है ये ईयरबड्स की केसिंग, जिसमें आप देख सकते हैं दो ईयरबड्स जो है बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें फिट है। तो चलिए इसे निकालते हैं इसके अंदर से। इसके अंदर आप देख सकते हैं ये प्लास्टिक की रैपर जो है चार्जिंग पिन पे कोटेड है, क्योंकि ये न्यू है अभी, तो इसकी बैटरी जो है वो वेस्ट ना हो, इसी कारण से ये हर न्यू प्रोडक्ट में लगी रहती है। तो इसे हम निकाल देंगे फ़िलहाल। अब देख सकते हैं कि इसमें और कुछ नहीं है। ये मॉडल नंबर A3 आप देख सकते हैं। हाँ, ये मेड इन चाइना है। और फिलहाल के लिए देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है। ये रही इसकी बॉक्स। ये रही इसकी यूज़र मैनुअल A3 वायरलेस स्टीरियो ईयरबड्स की। इसके साथ मिल जाता है आपको इसका चार्जिंग केबल। इसे खोल के देख लेते हैं ये किस टाइप की चार्जिंग केबल है। लेंथ वाइज काफ़ी सही है। और हाँ, ये जो चार्जिंग केबल है ये C टाइप की है, तो आपको कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आजकल के सभी फ़ोन में तो USB-C टाइप ही चार्जिंग आ रहे हैं। अब देखते हैं इसकी यूज़र गाइड। इसमें बहुत सारे लैंग्वेजेस हैं। सबसे पहले तो इंग्लिश ही है, तो आप इंग्लिश को प्रेफर कर सकते हैं। इसमें ये 5 चीज़ दी गई है, जैसे कि ईयरबड्स, चार्जिंग केबल, चार्जिंग केस, ईयर टिप्स और यूज़र गाइड। यूज़र गाइड तो हमने निकाल ही लिया है। ये रही इसकी ईयर टिप्स। इसमें 2 साइज़ के ईयर टिप्स दिए गए हैं, एक स्मॉल और एक लार्ज। आपको जो फिट आए आप लगा सकते हैं इसे। पहले से इसमें जो सबसे स्मॉलेस्ट साइज़ है वो इसमें फिट है, आप देख सकते हैं। इसकी डिज़ाइन जो है वो काफ़ी सही लग रही है। ये आप इसको नज़दीक से देख लें। तो अब इससे चार्जिंग केस से तो निकाल दिया है, एक बार इसे चार्जिंग केस में भी डाल के देख लेते हैं ये इसमें चार्ज बची है या भी नहीं। तो ये वाली जो है वो जाएगी राइट वाले स्लॉट में और ये वाली लेफ़्ट वाली स्लॉट में। ये मैग्नेटिक है, अगर आप इसे ऐसे फ्लिप भी कर देंगे तो ये इसमें से खुल के गिरेगी नहीं। आप देख सकते हैं ये चार्ज हो रही है, पर ये जो रेड लाइट है वो ब्लिंक नहीं कर रही है। इसका मतलब ये जो है ये फुल्ली चार्ज है। अगर ये ब्लिंक करने लगती मीन्स ये चार्ज अभी हो रही है। तो इसे फ़िलहाल निकाल देते हैं यहाँ से। अगर आप इसको लॉन्ग प्रेस करते हैं 5 सेकंड के लिए तो ये पावर ऑन हो जाएगी। अगर फिर से 5 सेकंड के लिए आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ये पावर ऑफ हो जाएगी। ये बेसिकली टच बेस्ड है दोनों। ये दोनों पैनल जो आपको दिख रही होंगी ये दोनों टच बेस्ड हैं। ये आपके फिंगर से काम करेगी। और तो चलिए इसे पावर ऑन कर दिया जाए। पहले इसे मैं लॉन्ग प्रेस करने जा रहा हूँ 5 सेकंड के लिए। देख सकते हैं इसमें ब्लिंक हो रही है लाइट ब्लू और रेड करके, तो ये ऑन हो चुकी है। इसे भी ऑन कर देते हैं। देखिए ये वाली भी ऑन हो चुकी है। लाइट के थ्रू आपको पता चल जाएगा कि ये ऑन हो चुकी है। तो इसकी साउंड जो है वो मैं तो आपको ऐसे सुना नहीं सकता हूँ, पर मैं कोशिश करता हूँ कि इसमें पहले पेयर करने की। मैं इसको इस फ़ोन से पेयर करने की पहले कोशिश करता हूँ। आप देख सकते हैं ये पहले से पेयर्ड था, तो ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो चुका है मेरे फ़ोन से। ये मॉडल नंबर आप A3 देख सकते हैं।
तो इसमें कुछ सॉन्ग्स प्ले करके देखते हैं, पर वो आपको सुनाई तो नहीं देगी। पर मैं इस ईयरबड्स को माइक की तरफ लेके जाऊंगा, हो सकता है कुछ आवाज़ आ जाए। अगर आपको कुछ सुनाई दे रही है तो अच्छी बात है, नहीं तो इसकी रिव्यू तो मैं बता ही दूंगा कि ये कैसी है। इस ईयरबड्स को मैंने ट्राई करके देखा, इसकी वॉल्यूम जो है वो मुझे काफ़ी लाउड नहीं लगी, मतलब एवरेज वॉल्यूम कह सकते हैं इसे। और इसकी डिज़ाइन मुझे पहले कुछ खास नहीं लग रही थी, ऐसा लग रहा था ये कान से मतलब निकल के गिर जाएगा, पर ये काफ़ी लाइट वेट है, लगभग 100 या 200 ग्राम से ज़्यादा नहीं लग रहा है। तो मगर ये कान में आप देख सकते हैं कितनी अच्छे तरीके से फिट हो जाता है। जैसे मैं आपको इसकी फ़ोटो दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं आप कान में कितनी अच्छी तरीके से फिट है ये। अब आई बारी इसकी कुछ प्रोज़ और कॉन्स डिस्कस करने की। तो इसकी प्रोज़ बहुत सारी लगी, जैसे कि ये काफ़ी अच्छे डिज़ाइन में है, आप देख सकते हैं कितनी स्लिम डिज़ाइन है इसकी। अगर आप चाहें तो इसे अपने मुट्ठी में भी कैरी कर सकते हैं, काफ़ी मतलब अच्छी डिज़ाइन में है, काफ़ी छोटी है। तो अगर आप मेट्रो में ट्रैवल करते हैं तो आसानी से इसे ट्रैवल में यूज़ कर पाएंगे, हाथ में भी रख सकते हैं। और ये भी डिज़ाइन काफ़ी सही है। ये शुरू में मुझे लगी थी कि ये कान से गिर जाएगी, पर ये काफ़ी अच्छे तरीके से फिट हो जा रही है और काफ़ी लाइट वेट भी है। और इसकी साउंड की बात करें तो साउंड भी एवरेज ठीक ही है, पर अगर आप लाउड म्यूज़िक पसंद करते हैं तो इसमें बहुत ही लाउड जो है वो नहीं हो पा रहा है, तो आप इसको प्रेफर ना करें। और सबसे बड़ी कॉन्स जो है वो इसकी है प्राइस। तो जी हाँ, ये प्राइस जो है इसकी हायर साइड पे है। आप देख सकते हैं इस पर प्रिंट जो है वो 3699 का है, पर ये अमेज़ॉन पे आपको 2399 में मिल जाएगा। मगर फिर भी ये हायर साइड पे है, क्योंकि हाल में ही एमआई जो है अपनी ईयरबड्स लॉन्च करने वाली है और वो मुश्किल से 2000 के बीच में आ जाएगी। आप देख सकते हैं, अगर आपको इसकी डिज़ाइन पसंद आई हो तो आप ले सकते हैं। और ये सही तो है, डिज़ाइन वाइज काफ़ी सही है, साउंड वाइज एवरेज है, और प्राइस के लिए तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगा बिल्कुल। तो ये रही इस ब्लूटूथ ईयरबड्स की अनबॉक्सिंग, जो कि न्यू एडिशन है बाय मोज़िली। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और ऐसी और वीडियो को जानने के लिए बेल बटन को ज़रूर हिट कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।